ललची गधा एक दिन बाजार जाता है और सब्जी वाले की सारी गोभियां चूरा कर खा जाता है। उसके बाद वो एक तोता के पास जाता है जो छिपकर टिकटॉक बनाता है। तोता उससे कहता है, अगर तुझे वायरल होना है तो एक जुग लस्सी पी जा। ललची गधा बिना सोचे लस्सी पे जाता है, पूरी जग। लासी में यूनिकॉर्न के आंसू मिले होते हैं। गधा उड़ने लगता है और चांद तक पहुंच जाता है। वहां वो एक एलियन से मिलता है जो सिर्फ आलू के परांठे खाता है। एलियन उससे कहता है, अर्थ के लोग बस व्यूज चाहते हैं पर हम इमोशंस। गधा रो पड़ता है पर टिकटॉक पे 2 मिलियन लाइक्स मिल जाते हैं। तोता फेमस हो जाता है और गधा मोटिवेशनल स्पीकर बन जाता है।